आज मैं आपको बताऊंगा कि हम कबूतरों की जो है लसोटा वैक्सीन वो किस तरह से करते हैं। ये देख लें, ये मैंने ठंडे पानी के अंदर रखी हुई है, ठंडी जगह पे रखी हुई। ये है, देख लें, लसोटा वैक्सीन। ये मैं वेटनरी शॉप से आपको मिलेगी, ठीक है। ये आप देख लें गौर करके। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमने बनानी किस तरह से है और कबूतरों को इस्तेमाल कैसे करवानी है, ठीक है। ये वाइट कलर के अंदर सॉलिड सी जो है वो टिक्की होती है, इसको आप खोल लें। सबसे पहले तो ये ठंडी है, इसको आप इसकी जो है ये सील जो है ये भी खोल लें। ये भी मैं इसकी ये सील खोलता हूँ, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ कि हमने ये क्या करना है। इसकी जो है ये देख लें, मैंने सील खोल ली है। इसको हमने बनाना इस तरह से है कि इसको हमने डालना है दूध के अंदर, ठीक है। 1 कप हमको दूध चाहिए, हमने इसको दूध के अंदर जो है बनाना है। इसके अंदर मैं दूध डालूंगा, इसको अच्छी तरह मिक्स करूंगा और फिर जो है इसको जो है अपने कबूतरों को इस्तेमाल करूंगा। मैं आपको अभी बताता हूँ, पूरा तरीका बताता हूँ। इसके अंदर मैंने दूध डाल दिया, अब इसको अच्छी तरह लाऊंगा। और ये ठंडा दूध आपने लेना है, गर्म नहीं लेना। और एक और बात मैं आपको बता दूं कि जब हमने ये लेकर भी आनी है तो ये देख लें, मैं जो हूँ ये बर्फ के अंदर उन्होंने दी है, ठीक है। ये शापर के अंदर जब बर्फ थी उसके अंदर रख के उन्होंने दी है, तो मैंने ऐसे ला के फ्रिज में रख दी है। तो आपने बहुत ज्यादा इसको एहतियात करनी है, इसको गर्म बिल्कुल नहीं होने देना। इसको किसी भी ऐसी जो है चीज जो है जहाँ से इसको धूप वगैरह लगे वहां पे बिल्कुल नहीं इसको लेके जाना, धूप में इसको बिल्कुल नहीं लेके जाना। अब ये वैक्सीन तैयार है, इसको हमने डालना है 2 लीटर ठंडे पानी में, ठीक है। इसको गर्म पानी में नहीं डालना। ये दूध भी जो है ये ठंडा है, 1 कप जो है हमें ये दूध चाहिए। पहले मैं इस सारी को जो है ये इस दूध के अंदर डालूंगा, ये ठंडा दूध है, इसके अंदर मैं इसको डाल दूंगा। उसके बाद जो है फिर मैं इस अपने कबूतरों को ये जो है 2 लीटर पानी के अंदर इस्तेमाल करवाऊंगा। ये वैक्सीन अब जो है ये तैयार होगी, आपके सामने ही है, ये तैयार हो चुकी है। ये मैं जो हूँ इस दूध के अंदर डाल दी सारी वैक्सीन। अब ये दूध के अंदर चली गई, अब ये दूध के अंदर मिक्स हो जाएगी, ठीक है। अभी ये थोड़ी देर में ये मिक्स हो जाएगा। और ये देख लें, ये मैंने बर्फ रखी हुई है, जो बर्फ है वो हमने डाल देनी है इसके अंदर पानी के अंदर, ताकि पानी ठंडा हो जाए। गर्म पानी में ये बिल्कुल नहीं देनी, क्योंकि ये जो इसका जो रसीम होता है वो बहुत जल्दी डेड हो जाता है। अगर उसको गर्म पानी लगा या कोई गर्म चीज लगी तो वो डेड हो जाएगा। अभी मैं बर्फ को तोड़ के इसके अंदर डालता हूँ, हल करता हूँ। इसके अंदर से जरा ठंडा पानी निकल जाए, वो निकल रहा है तो मैंने कहा चलो वो निकलने देता हूँ। वो तो आप देख सकते हैं कि ठंडा पानी से बर्फ जो है ऊपर से जमी हुई है, अंदर से खाली है। तो पर चलो कोई बात नहीं, ठंडा पानी है। तो ये हमने 2 लीटर पानी के अंदर बनानी है। आपको ये वैक्सीन इजीली जो है वेटरनरी शॉप से मिल जाएगी। मैंने कहा मैं करने लगा हूँ तो आपके साथ पूरा जो है बना के तरीका वो भी शेयर कर देता हूँ, ताकि आप दोस्तों को जो है फ़ायदा हो सके। और इसका मैंने ऐसे किया, मैंने रात को जो है कबूतरों का पानी उठा लिया था और अब सुबह के टाइम मैंने उनको आके दाना डाला और मैंने उनको रोटी के भोरे दिए हैं। तो उसके अभी तकरीबन आधा घंटा हो गया। अब मैं ये वैक्सीन बना रहा हूँ, तो अब ये मैं अपने कबूतरों के आगे रखूँगा तो मेरे कबूतर जो है बड़ी खुशी के साथ पानी पियेंगे, क्योंकि उनको प्यास लगी हुई है। तो ये पानी तो ठंडा हो गया, इसके अंदर पानी तो ठंडा हो गया, लेकिन इसके अंदर हमने ये बर्फ़ भी डालनी है, क्योंकि ये थोड़ी देर पड़ा रहेगा तो ये ना हो कि पानी गर्म हो जाए। ये बर्फ़ है, ये देख लें, ये बर्फ़ देख लें, ये मैं पानी के अंदर डालने लगूँ। ये आपने 2 लीटर पानी में बनानी है। तो ये वैक्सीन तैयार शुदा जो है दूध के अंदर वो डाल दी है मैंने इसके अंदर। अब ये मैं जाके अपने कबूतरों को इस्तेमाल करवाऊंगा इंशाल्लाह। इससे जो है वो किसी किस्म के वायरस में नहीं आएंगे, ख़ास तौर पे जो लकवे झोले का हमको ये मसला होता है इसके अंदर नहीं आएंगे। ये देख लें, ये वैक्सीन जो है ये तैयार हो चुकी है इस टाइम, ये दूध के अंदर तैयार की है। ये जो है ये जितनी भी मैं आपको ये बातें बता रहा हूँ, ये हमें वेटरनरी डॉक्टर ने जो है इंस्ट्रक्शन दी हैं, उसके मुताबिक ये तैयार की गई है। तो इसके लिए जो है मैं आपको बार बार यही कह रहा हूँ कि इसको एक तो आपने बस गर्म जो है वो हवा नहीं लगने देनी। अब ये मैं अपने कबूतरों के आगे रखता हूँ तो आप देखिएगा, क्योंकि जो एहतियात है वो इलाज से बेहतर है। अगर आप ये कर लेंगे तो आपको जो है वायरस का जो है वो ख़तरा नहीं होगा। और जिन कबूतरों की ये 2-3 बार हो जाए वो कबूतर भी वायरस में नहीं आते। तो अभी ये मैं जो है अपने कबूतरों को इस्तेमाल करवाता हूँ और आप देखिएगा। और ये हर अपने 3 माह के बाद जो है ख़ास तौर पे करनी है।
ये जो है ये अब वैक्सीन तैयार है, ये देख लें ये दूध के अंदर। अब ये मैं ऊपर जाके अपने कबूतरों को इस्तेमाल करवाता हूँ। मैं अपने कबूतरों के आगे रखने लगा हूँ, आप ये देख लें। ये इस साइड पे मैंने रख दी है। अभी ये 1 बाय 1 करके आके सारे पिएंगे, क्योंकि इनको प्यास तो लगी हुई है। मैं पास खड़ा हूँ, ये थोड़ा सा डर रहे हैं, लेकिन अभी आ जाते हैं। मैं थोड़ा दूर हो जाता हूँ। ये मेरे सारे ब्रीडर कबूतर हैं, इनकी वैक्सीन की जा रही है। पहले ठंडे पानी में करना है और उसको धूप नहीं लगने देनी। और ख़ास तौर पे जो इसकी शीशी है वो आपने बड़े अच्छे तरीके के साथ डिस्पोज ऑफ करनी है। अगर उसको मिट्टी में दफना दिया जाए तो वो बेस्ट है। उससे ये होगा कि आपके जो हैं कबूतर वो तो सेफ होंगे, और कोई परिंदा जो है वो इस बीमारी के जद में नहीं आएगा। ठीक है, साथ साथ मैंने कहा चलो आपको अपने ब्रीडर कबूतरों का भी शो करवा देता हूँ। ये मेरे ब्रीडर कबूतर हैं जिनका मैं आपको शो। ये पानी पी रहे हैं, अब ये थोड़ी देर में पी लेते हैं तो फिर उठा के मैं दूसरे केज के अंदर रख दूंगा, उनकी भी वैक्सीन हो जाएगी। ये हर 3 माह के बाद आपने करनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। थैंक यू वेरी मच।